प्रणाम मित्रों। मैं रवि घायल आपके अपने चैनल घायल की दुनिया में पुनः आपका स्वागत करता हूं। आशा है आपको मेरी रचनाएं पसंद आ रही होंगी, आपके दिल को छू रही होंगी और आप मेरी भविष्य में आने वाली रचनाओं को भी इसी तरह प्यार और स्नेह से सुनते रहेंगे। आज आपके सामने एक गीत प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। हालांकि मुझे गीत गाना नहीं आता, इसलिए मैं इसको खुली कविता के रूप में ही आपके सामने प्रस्तुत करूँगा। अगर कोई मित्र इसको गीत के रूप में गाना चाहे, गा सकता है। गा करके मुझे अपनी रिकॉर्डिंग भेज दें तो मैं उसको अपने चैनल पर प्रसारित करके अपने आप को गौरवान्वित अनुभव करूँगा। तो प्रस्तुत है मेरी आज की कविता। तुम जिसको बंधन कहते हो, मैं कहता उसे सहारा। तुम जिसको बंधन कहते हो, मैं कहता उसे सहारा। मैं उसको जीवन कहता हूँ, तुम कहते हो कारा। मैं उसको जीवन कहता हूँ, तुम कहते हो कारा। एक बात को कहने में क्यों इतना भेद हमारा। जिसकी कोमल बाहों ने भर भर कर प्यार लुटाया, जिसकी कोमल बाहों ने भर भर कर प्यार लुटाया, जिसके मादक नैनों ने मधुमेघ सतत बरसाया, जिसका रोम रोम स्वागत में उठ उठ पुलक बनाता, जिसका अनु अनु मादकता से सिहर सिहर रह जाता, जिसकी कल ध्वनि से निकला हर पद कविता बन जाता, जिसका रोम रोम स्वागत में उठ उठ पुलक बनाता, जिसका अनु अनु मादकता से सिहर सिहर रह जाता, जिसकी कल ध्वनि से निकला हर पद कविता बन जाता, जिसका हर निश्वास उतर चढ़कर सरगम कहलाता, जिसका हर निश्वास उतर चढ़कर सरगम कहलाता, जिसके हर अवयव ने मुझको संगीत सुनाया, जिसके हर अवयव ने मुझको संगीत सुनाया, जिसकी धड़कन ने मुझे भूला पथ दिखलाया, जिसने मेरी धूल पोंछकर मेरा रूप संवारा, जिसने मेरी धूल पोंछकर मेरा रूप संवारा। मैं उसको जीवन कहता हूँ, तुम कहते हो कारा। एक बात को कहने में क्यों इतना भेद हमारा। मैं उसको जीवन कहता हूँ, तुम कहते हो कारा। एक बात को कहने में क्यों इतना भेद हमारा। जिसकी छाया पाकर पथ के शूल फूल बन जाते, जिसकी छाया पाकर पथ के शूल फूल बन जाते, जिसके चरणों में पिस पर्वत मूल धूल बन जाते, जिसमें यौवन है, यौवन देने की भी क्षमता है, जिसमें यौवन है, यौवन देने की भी क्षमता है, जिसमें सुरभि सुखद मद भरिता शांति सौम्य समता है, जिसमें सुरभि सुखद मद भरिता शांति सौख्य समता है, जिसको पाकर यह अंतर सब मूल भूल बन जाता, जिसको पाकर यह अंतर सब मूल भूल जाता है, जिसमें बसकर मन जीवन के सभी मूल पाता है, जिसने हर मरने वाले को है जीना सिखलाया, जिसने हर मरने वाले को है जीना सिखलाया, जीने वाले को भी जीने का ढंग सिखाया,
उसे कुसुमशर मैं कहता हूँ, तुम कहते अग्निधारा। उसे कुसुमशर मैं कहता हूँ, तुम कहते अग्निधारा। मैं उसको जीवन कहता हूँ, तुम कहते हो कारा। एक बात को कहने में क्यों इतना भेद हमारा। जिसकी समृद्धि भी मिलन मधुरता का सुख दे जाती है। जिसकी स्मृति भी मिलन मधुरता का सुख दे जाती है। जिसकी छाया भी आकृति से शोभन बन जाती है। जो शिव सुंदर सत्यम स्वयं जो काव्यमयी वरुणा है। जो शिव सुंदर सत्यम स्वयं जो काव्यमयी वरुणा है। जिसका है आलोक गगन में जो मधुमय अरुणा है। जिसकी पीड़ा मोद भरी करुणा जिसकी थाती है। जिसकी पीड़ा मोद भरी करुणा जिसकी थाती है। विरह व्यथा जिसकी नैनों के दीप जला जाती है। जो मेरी दुनिया में आकर सौरभ भर जाती है। जिसकी विष प्याली भी मुझको जीवन दे जाती है। विरह व्यथा जिसकी नैनों के दीप जला जाती है। जो मेरी दुनिया में आकर सौरभ भर जाती है। जिसकी विष प्याली भी मुझको जीवन दे जाती है। तुम उसको मृत्यु कहते हो जिसने मुझे उबारा। तुम उसको मृत्यु कहते हो जिसने मुझे उबारा। मैं उसको जीवन कहता हूँ, तुम कहते हो कारा। एक बात को कहने में क्यों इतना भेद हमारा। मैंने बाहर भीतर देखा। मैंने बाहर भीतर देखा, तुमने केवल बाहर। मैंने नर पाया जिसको तुम कहते हो नाहर। मैंने बाहर भीतर देखा, तुमने केवल बाहर। मैंने नर पाया जिसको तुम कहते हो नाहर। मैंने अनुभव से पाया अपना आप गलाकर। मैंने अनुभव से पाया अपना आप गलाकर। तुमने फतवा दे डाला कल्पना पंख सरकाकर। मैं कोरे कागज सा। मैं कोरे कागज सा साफ हिया ले जग में आया। जो जग ने लिख डाला मैंने उसको सर्वस पाया। मैं कोरे कागज सा साफ हिया ले जग में आया। जो जग ने लिख डाला मैंने उसको सर्वस पाया। तुम ज्ञानी दर्शन मानी सिद्धांत परखने वाले। तुम ज्ञानी दर्शन मानी सिद्धांत परखने वाले। नयन तुम्हारे धनी श्वेत पत्रों को करते काले। तुम ज्ञानी दर्शन मानी सिद्धांत परखने वाले। तुम नयन तुम्हारे धनी श्वेत पत्रों को करते काले। इसीलिए तुम विष कहते हो मैं कहता अमृत धारा। इसीलिए तुम विष कहते हो मैं कहता अमृत धारा। मैं उसको जीवन कहता हूँ, तुम कहते हो कारा। एक बात को कहने में क्यों इतना भेद हमारा। मैं उसको जीवन कहता हूँ, तुम कहते हो कारा। एक बात को कहने में क्यों इतना भेद हमारा। नमस्कार दोस्तों, मित्रों, बहनों, भाइयों, आपको मेरी ये कविता कैसी लगी इस पर अपने कमेंट करना ना भूलें। और मेरी रचनाएं यदि आपको अच्छी लगती हैं और भविष्य में भी ऐसी ही रचनाओं का आनंद लेकर आप प्रसन्नचित्त होना चाहते हैं तो कृपया मेरे इस चैनल घायल की दुनिया में सब्सक्राइब करें, इसको लाइक करें और मेरी प्रत्येक रचना पर कमेंट करें।
कल मैं आपको एक अद्भुत प्रकार की रचना से अनुग्रहित होकर के आपके समक्ष प्रस्तुत करूंगा। मेरी उस रचना का नाम होगा जीवन पद्यांश गद्यांश, या यूं कह सकते हैं जीवन पद्य में गद्य। आप तैयार रहिए मेरी कल की रचना को सुनने के लिए। धन्यवाद। पुनः आपसे फिर आग्रह है कि अगर आप मेरे इस चैनल के अंदर मेरी रचनाओं को पसंद करते हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर करें और अपने मित्रों से भी कहें सब्सक्राइब करने के लिए। अपने लाइक्स दें, अपने कमेंट्स दें, ताकि मेरा हौसला बढ़ता रहे और मैं आपको और भी अच्छी अच्छी रचनाएं आपके समक्ष प्रस्तुत करता रहूं। धन्यवाद।